सर्दी एक बीमारी नहीं है, सर्दी एक ओवरफ्लो है। ये क्लियर हो जाना चाहिए। सर्दी, खांसी, अस्थमा, ब्रोंकल अस्थमा, ब्रोंकाइटिस वगैरह वगैरह, ये क्या है? बीमारी नहीं है, नहीं है बीमारी। इसके साथ ये तो नाक का बीमारी हुआ, माताओं का और एक सर्दी है, व्हाइट डिस्चार्ज, ल्यूकोरिया, डिस्मेनोरिया, गोनोरिया तो अलग हो गया, सफेद गिर निकलना, लाल निकलना, और एक टाइम आता है जहां ब्लू भी निकलता है, जैसे हायर फॉर्म, वेरी डेंजरस, बहुत स्मेल आना, गंध आना। ये जो हमारे प्रचंड पंडित हैं जिनका ये सब होता है, फिर कहां जाएंगे? उल्लूपाथी के पास, होम्योपैथी के पास, नेचुरोपैथी के पास, और फिर वो आयुर्वेद के पास जाते हैं, खाते हैं मेडिसिन, बढ़िया खाओ। एलोपैथी में ठीक नहीं हुआ तो होम्योपैथी, होम्योपैथी में नेचुरोपैथी, नेचुरोपैथी आयुर्वेद, आयुर्वेद नहीं हुआ तो फिर और क्या पाथी में जाते। लेकिन भाई पहले फॉर्मूला तो समझो कि यार ये हुआ क्यों, कारण जान गया तो निवारण हो गया। एक सोचो, ये कोयलनगर देख रहे हो, बड़ा सा शहर है, मतलब बहुत बड़ा, क्या बोलते हैं, जनालय है आपका, ठीक। ऐसे ही इसको क्या बोलते हैं? हाउसिंग कॉम्प्लेक्स, हाउसिंग जो भी बोलते हैं ना, क्या बोलते हैं सर इसको? कॉलोनी। एक जगह में करीब करीब 1 लाख लोग रहते हैं। लोटा लेके तो बाहर नहीं जाते, फिर कहां पट्टी करते? लेट्रिन में। लेट्रिन का पाइपलाइन जाके कहां कनेक्टेड होगा? स्टोरेज में। स्टोरेज का जाके कहां कनेक्ट होगा? एक सेंट्रल चैम्बर बॉक्स, एनएससी मार्केट का सामने देखना, पूरा ब्लॉक का, ए ब्लॉक, बी ब्लॉक, सी ब्लॉक, डी ब्लॉक, ई ब्लॉक, सभी कॉलोनी का बड़ा बड़ा होम पाइप आके सेंट्रल चैम्बर में फिट होता है। सेंट्रल चैम्बर से एक पाइपलाइन निकला है नदी के तरफ जाके, बड़ा बड़ा ओपन चैम्बर में स्टोर है। फिर वहां से आगे क्या करते थे? नदी में छोड़ देते थे। आजकल गवर्नमेंट का प्रेशर से, पॉल्यूशन कंट्रोल के कारण उसको प्यूरिफायर में डाल दिया गया। अब सोचो एक बार, किसी कारण के वजह से उधर जो टैंक है फुल हो गया, आगे नहीं जा पा रहा है, क्या होगा सर? सेंट्रल चैम्बर जो बड़ा है एनएससी वाला, वहां से सीपेज करेगा, ओवरफ्लो होगा, वो और खींच नहीं सकता। जब वो ओवरफ्लो हो गया, स्टॉक हो गया, कंस्टिपेटेड हो गया, फिर निकलेगा कहां? घर के अंदर। अब घर के अंदर जब निकलेगा, लेटिन बैठे हो और नीचे से निकल रहा, डबा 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 भूस, डबा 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 भूस, नहीं होता है यहाँ, ये नया बात नहीं। जब से क्लीनिंग कंडीशन नहीं बना था, कोयलनगर का मैक्सिमम घर, नॉट ओनली कोयलनगर, सेक्टर में, राउरकेला सेक्टर टाउनशिप में भी वही था। आदमी इधर लेटरिन बैठा हुआ है, अब तो सोचा है कि बैठा हूं, अंदर से कब पिचकारी मार के गैस निकलेगा और सब उसका पूरा पाछू लाल, ठीक है। तो अब बताओ, ये समझ लोगे तो सर्दी और ल्यूकोरिया, व्हाइट डिस्चार्ज को समझ जाओ। तुम्हारा भगवान एक ऑनलाइन दिया हुआ है कि भाई पीछे से जिलेबी छानो, तुम बोलेगा मजा नहीं आ रहा सर, हॉटडॉग, बर्गर, पिज्जा, चाउमीन, मंचूरियन, चाय समेत दूर रखो, बीड़ी सिगरेट, समोसा, जिलेबी, सुबह सुबह पहुंच गया दुकान में, इडली बड़ा पकौड़ी ठोक लिया। तुम पूरा प्रवचन जानते हो क्या सर? प्रवचन पूरा जानते हो कि ये सारा हमारे राजीव भाई का कथा अनुसार तेल में नहीं बना, ये रिफाइन, ट्रिपल रिफाइन, घर में भी तो रिफाइन डाल। हाँ तो खाओ ना भाई, इसीलिए खाते हो, खाओ। नहीं करेंगे, अच्छा इसलिए खेती करोगे, कच्ची घड़ी करेंगे, कच्ची घड़ी करेंगे साहब, इसीलिए अब इसे खा ले रहे हो। मजाक कर रहा हूँ यार, तेरे को नहीं बोला, तू अपने तरफ क्यों ले रहा है? मजाक कर रहा हूँ, मजा ले, मजाक कर, मजा नहीं होगा क्या? मजाक होगा ना? हाँ, तेरा मेरा मजाक नहीं होगा, बाहर वाले के साथ करूंगा। अच्छा ठीक है, तो वो क्या है, तुम ही नहीं, मैं भी खाता हूँ यार, तेरे को क्या भाषण मारूंगा? मैं भी भूख लगा कहा गया वो थोड़ी बोलूंगा, सब खा रहे हैं, ऐसा नहीं है। वो बाकी यहाँ फायर तो करना है, नहीं तो हंसेंगे कैसे सब बैठ। तो अब किसी को तो चाहिए, अब कहानी बताना है तो आलोक मिश्रा और क्या नाम है, चिनोद दास का सुनाना पड़ेगा।
दादा था, दादा भाग गया, नहीं तो होता तो अभी लाइफ कर दिया। अभी फिर किसी को तो ढूंढूंगा, प्रोफेसर साहब को नहीं बोल सकता। ठीक है, अब मिला कौन? अच्छा इसको बोलो तो मतलब ही कुछ नहीं। ठीक है, वो खुद से गिजड़ देगा। ठीक है, ऐसा आदमी चाहिए जहां मिर्ची लगे। ठीक है, तब अपने को मजा तभी आता है। हाँ तो कहाँ पर थे? अब तुम उस मेरा बात को पूरा ले गया तो फिर कैसे करेगा? तुम शनिदेव है, तेरा पूंछ में कोई हाथ मारा तो उसका फट जाएगा, लिख लो। हाँ हाँ, काली माँ तो भाई मत बोलो, काली माँ तो काली माँ। हाँ, शनि को अगर कोई सकता है तो काली माँ, बाकी शनि का कोई तोड़ नहीं। ठीक है, हाँ शनि के पास गया तो काली माँ के पास शनि गया था, बोला तेरे को भी देख। शनि वालों का ये ठो नौटंकी रहता है, देखना जितने सैटर्न ड्राइव होते हैं ना, उनका थोड़ा नौटंकी रहता है। क्या करेंगे जाके, बे लड़ सकेगा? ठीक, ऐसे एक बार हनु बाबा बैठा था, मंकी गॉड बैठा हुआ है और अपना जब राम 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 कर रहा है, तब तक शनि दूर से बोला बड़ा बलि समझता है रे, एक बार इसी के पास जाते हैं। जाके धनुष बाण लेके खड़ा हो गया, बोला लड़ मेरे साथ। हनु बोलता भागना बे, भगवान का नाम लेना ना, हम देखेंगे तुम पावर के हम पावर, हम सूर्य पुत्र, छोड़ेंगे नहीं, लड़ जाएंगे, देखेंगे तो जला देंगे। हनुमान बोला तेरे को बोल रहा हूँ भाग, मेरा समय हो गया, संध्या हवन करेंगे, आरतन करेंगे, काने सुहा काने, नाके सुहा नाके, आके सुहा करेंगे, तुम कहाँ गएगा? नहीं छोड़ेंगे। संध्या हो रहा है, शनि बाबा चढ़ गया सर के ऊपर। हनुमान पूंछ को घुमाया और शनि को पकड़ा, घुमाया और ले उड़ा एकदम। उन्होंने तो कहा मंदार पर्वत के बीच में मंकी गॉड, उसको क्या चिंता, पूंछ को इधर इधर घुमा रहे। शनि बाबा इधर तरफ पहाड़ में ढाए, उधर पीट के मर गया रे, बचाओ रे। शनि बाबा क्या करे? हनुमान का दिमाग खराब। हनुमान बोल रहा है रुक, और लड़ेगा, और पीटे। उधर से घुमाए, ऊपर से पछाड़ के बड़ा देखा पत्थर है, वहीं पर ठपा। शनि बाबा को लेके वो बड़ा पत्थर में ठपा, शनि बाबा तेरी मार दिया रे। फिर पहुंच गया, फिर पूंछ से खोल दिया धड़ाम, शनि बाबा सब फिर मर गया रे, बचाओ रे, कोई थोड़ा तेल लगा दो रे। हनुमान बोला क्या हुआ, लड़ेंगे बोल रहा था? नहीं लड़ेंगे, हो गया एक ही बार में हो गया। ठीक है, नहीं लड़ेगा तो बोल। नहीं हो गया, और नहीं लड़ना। फिर पूछ पे लेके घुमाएगा और नहीं, तू बोल रहा था नहीं लड़ेंगे, मेरा वहां टाइम नहीं था, अभी टाइम में आप लड़ते हैं। नहीं महाराज छोड़ दो, हो गया। तब बोला ऐसा नहीं छोड़ेंगे, सुन आज से तेरा मेरा एग्रीमेंट, जो भी हनुमान को भक्ति करेगा, प्रेम करेगा, लड्डू चढ़ाएगा और लड्डू लेके बाकी छोटे छोटे बच्चों को बांटेगा। अच्छा लड्डू, रिफाइन का नहीं, डालडा का नहीं, कच्ची घनी का तेल, घी का, धूप दीप दिखाएगा। वो अगरबत्ती नहीं बना, वो उनका वो बनाएंगे अगरबत्ती, थूकेंगे और तुम लाके हनुमान को जय हनुमान बोलेगा, हनुमान ठोक देगा। और तेल हनुमान जी को देके शनि बाबा को चढ़ा देगा। वो एग्रीमेंट ऑलरेडी पहले से साइन है यूएसए इंडिया गवर्नमेंट के साथ। ठीक है, तुमको शनि बाबा दंड नहीं देंगे, कष्ट नहीं देंगे, शनि जनित पीड़ा दूर हो जाएगा। गुरु जी कल वो लेके आएंगे क्या प्लीज? हाँ वेरी गुड, शनि बाबा कम बुद्धि। तो क्या है ना, ये कहाँ पर थे, कहाँ भागे? सर्दी खांसी। हाँ, तो वो सब जब खाते हो कॉन्स्टिपेशन हो जाता है। जब कॉन्स्टिपेशन हो गया तो फिर यहाँ तो मेन टैंक जाम, स्टोरेज लाइन जाम, उधर नदी में जा रहा था, उधर का टैंक जाम, फिर धीरे धीरे कहाँ निकलेगा? ल्यूकेरिया भी ऐसे। हाँ, ल्यूकेरिया भी ऐसा है, फिर डिस्मेनोरिया भी ऐसा है, फिर जो ब्लू डिस्चार्ज होता है वो भी ऐसा है। और होता है इतना गंद आता है मत बोलो। अब इन गधों को कौन बता दिया कि टैबलेट निकलो तो ठीक होगा, फुसड़ू निकलो तो ठीक होगा, ये बोलते फुसड़ू निकलो तो ठीक होगा, फिर ये ट्रीटमेंट वो ट्रीटमेंट, फिर उसके कारण कमर दर्द, उसके कारण सर दर्द, उसके कारण सीधा सा सर्दी। देखो सर्दी होने से सर दर्द देता है कि नहीं, सर्दी होने से बॉडी वीक लगता है कि नहीं। ऐसे ही ल्यूकेरिया जब होगा तो पूरा कमर सिस्टम को मार देगा, फिर तुम्हारे मूलधार को खत्म कर देगा। जब मूलधार खत्म हो गया तो सीधा जाके सर में ठोकेगा। तो फिर बोले अरे
थोड़ा सब्जी बनाओ, आमी काज करते पाबो ना। बोले की হলো? बोला माथाটা কি বলবো? हमार माथा। बोला यार धरती में तेरे ही माथा था और किसी का माथा था नहीं। और उड़िया नहीं होगा तो बोला कौन करेला मा पार घंटाटा गलालो मुंडा बिंदा होची आजी बकांडू आने की खाई दियो पार ने क्यों करेला पार। ठीक है, ओवर कट।